माइक एक माइक देना ही पड़ेगा. थैंक यू डॉक्टर अशरफ. एनी क्वेश्चन एनी क्वेरी? हियर इज द माइक. जस्ट एक वस्तु अपने अशरफ अपने डू यू यूज फेसबुक और व्हाट्सएप है? One of the important thing which divert our attention okay, yeah. is Facebook and WhatsApp. Now, talking about social net. Okay. Actually, I have, I am intern and I have done course 2 to 3 times. So now I want to ask, and this time the score is not that good. It's 440. So I am planning to take a drop this year. Okay. So I want to know, where did I lag? Like, I did course 2 to 3 times perfectly. Now should I read the same material again and again, or should I do the review books now? Is this the time right to do the review books? Okay. If you are a post intern, you have done with your internship. So you would be having it will time. Get completed in yeah. March. So you would have time of 10 months free for preparation. So 10 months mein review books can be done. They are manageable, but with internship they are not manageable. So you can go for it. अगर आपको लगता है कि आपकी notes में से आप नहीं कर पा रहे हो, मैं वही बोलता हूँ कि आपका 4.5 या आपने जो prepare किया है वो this notes are not going to be complete material for your exam. ऐसा नहीं है कि इसमें से question आने वाले हैं. They basically will give you a concise form जिसमें आप revision कर पाओ last में. तो आप अगर आपको लगता है कि वो notes enough नहीं है, enough they are not enough, they are just for revision purpose, तो आपका जो basic knowledge जो होगा 4.5 year का वो आपको always help करेगा. तो अगर आपको लगता है कि आपने 4.5 year में आपने अगर ऐसा सोचते हो कि रिव्यू नहीं पढ़ने की वजह से ऐसा हुआ है, तो आपका अगर फ्री टाइम है 10 months तो यू कैन गो फॉर इट. रिव्यू आप पढ़ सकते हो. And regarding the GTs and the marrow question banks which I had solved, it was that I had solved during my March, April, and I was not able to recall during Obviously. December. Haan, okay, I would say one thing. Marrow, basically, I'm talking about marrow because I've taken that. Marrow has one option, that is you can delete whole question bank after 4 months. तो अगर आपके पास 10 महीने हैं, you have 10 months for preparation, तो what you do is बेसिकली जब आप फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हो सब्जेक्ट को 6 months में उसको कंप्लीट कर दो क्वेश्चन बैंक को, देन डिलीट द होल ऑफ इट. आई एम टॉकिंग ओनली फॉर द पोस्ट इंटर्न, जो फ्री है कुछ काम नहीं कर रहे उनके लिए पॉसिबल है ये करना, बाकी इंटर्नशिप के साथ ये पॉसिबल नहीं है. मेरे से आई वॉज एबल टू डू ओनली वंस, इट इज़ अबाउट 80% ऑफ दैट आई वॉज एबल टू कम्प्लीट. तो आप फिर से उसको क्वेश्चन बैंक को सॉल्व करो. और द सेकेंड ऑप्शन इज क्वेश्चन बैंक के अंदर एक्सप्लेनेशन होता है, मैं बोलना भूल गया. क्वेश्चन बैंक का सॉल्व आपको इस तरह करना है कि दे हैव गिवन टॉपिक वाइज, तो टॉपिक वाइज के अंदर हमेशा ऐसा यूजुअली होता है कि आगे के जो क्वेश्चन होते हैं उसमें एक्सप्लेनेशन पूरा देते हैं. तो लाइक गो थ्रू द एक्सप्लेनेशन वेरी प्रॉपरली, एंड आपको लगता है कि आपके नोट्स में वो लैकिंग है या नहीं दिया है, तो ऑलवेज हैव अ हैबिट ऑफ एडिंग दैट इन योर नोट्स. जब आप नोट्स में उसके अंदर आपको ऐड कर दो, वो बेस्ट हैबिट है. तो आपको शायद क्वेश्चन बैंक फिर से करने की जरूरत ना पड़े, जस्ट फॉर प्रैक्टिस यू कैन डू इन फ्यूचर. तो वो बेस्ट थिंग होगा, नॉट इफ यू डोंट वॉन्ट टू वेस्ट अगेन फॉर टाइम फॉर दैट. And regarding the mid-year exam, if can I apply Which? For DNB exams, okay. June, July, is the will the material remain the same no, or? हाँ, अब वो बोलता हूँ. देखो, all have basically same 19 subjects, 4.5 year subjects. But like basically आपको पता होना चाहिए उनके pattern क्या है, what type of question usually they ask. Like I would say about NEET PG. Earlier it was like completely factual thing and most common in only all those things, but now slightly they have come to clinical part also. They don't basically उन्होंने पूरे questions clinical ऐसा नहीं दिए, but like very one liner, two liner, but in the form of clinical questions only. अब they are basically focusing on that only. AIIMS paper का ऐसा है कि they are focusing very much on clinical part and all the basic subjects, like first year subjects, they focus on that very well. And वो पूरा तुमको पूरी history देंगे. एंड एम्स पेपर ऐसे डिफिकल्ट जरा भी नहीं होता, बट लाइक दे हैव टू मच क्लिनिकल पार्ट. बस वो इशू होता है, क्लिनिकल आपका बेसिक क्लियर है तो आप बहुत इजी सॉल्व कर सकते हो एम्स भी. एंड जिपमर का मैं बोलूँगा, मैंने जिपमर भी एग्ज़ाम दी थी, तो इट्स लाइक टू मच फैक्चुअल थिंग. वो बहुत वन लाइनर्स पूछते हैं, दे आर वेरी आउट ऑफ द बॉक्स क्वेश्चन, बट उससे आपको डीमोटिवेट जरा भी नहीं होना, बिकॉज इट्स सेम फॉर एवरीबडी. उनके स्कोर्स हाईएस्ट स्कोर्स ही लाइक 55% ही होते हैं, तो आपको उससे डिमोटिवेट होने की ज़रूरत नहीं है. सबके वो कम ही आते हैं, उनका पेपर ही ऐसे सेट करते हैं कि हमेशा वो आउट ऑफ द बॉक्स क्वेश्चन पूछते हैं. तो लाइक सबकी प्रिपरेशन ऑलमोस्ट सेम रहेगी, बट हर एक अगर आप स्पेसिफिक टारगेट करते हो कि मुझे जिपमर ही जाना है या जिपमर ही देना है, तो उसके लिए स्पेसिफिक बुक्स अवेलेबल होती है. तो उसको जो लास्ट ईयर के पेपर्स होते हैं 10, 6, 5, 6 years, तो आपको आइडिया आ ही जाएगा कि वो लोग क्या फ्रिक्वेंटली पूछते हैं इन दैट वे.
एंड टॉकिंग अबाउट डीएनबी, मुझे डीएनबी का उतना आइडिया तो नहीं है, बट लाइक स्टिल क्वेश्चंस विल लाइक पैटर्न विल जस्ट चेंज बट सब्जेक्ट विल रिमेन सेम. तो आपको बहुत अलग से पढ़ने की जरूरत उसके लिए नहीं है, जो पढ़ते हो आपको वही थोड़ा सही से पढ़ना है बस. अरे अब तो आप भी बोल सकते हो, उनको बुला लो, अब तो उनको तो बुला लो. अस्सलाम वालेकुम भाई. सलाम. I have taken a marrow subscription and I am second year student. So should I take the question bank as well as the test series with the videos or can I go for the review books? अच्छा क्वेश्चन है, मेंशन करना भूल गया. अब ऐसा है कि जब आप यूजी में हो आपको एमसीक्यू सॉल्व इसलिए ही करना है जस्ट टू गेट आइडिया अबाउट व्हाट दे आस्क, आपको प्रिपरेशन के लिए नहीं करना है. तो एमसीक्यू पे उतना फोकस मत हो जाना कि आप फिर बेसिक पार्ट थ्योरी पार्ट को स्किप कर दो. तो यूजी के अंदर मैरो का द वीडियोज़ वुड बी द मोस्ट हेल्पफुल थिंग, जिसके बेस पर आप नोट्स बनाओगे. नोट्स तो सेकेंडरी थिंग है, आपको पहले समझना है. अगर आप अगर आपने समझ लिया वो टॉपिक को है तो आप फिर नोट्स बनाओगे तो पढ़ना ईजी होगा. अगर आप समझे ही नहीं हो तो कितने भी नोट्स बनाओ इट वोंट बी हेल्पफुल. बट वीडियोज़ डेफिनेटली मैरो के वीडियोज़ या कोई भी एल्स एंड कोई भी वीडियोज़ हो, कोई भी हो, अगर वीडियो बेस के अंदर लाइक दे बेसिकली एक्सप्लेन इन अ बेटर वे, क्योंकि दे हैव टाइम टू एक्सप्लेन. क्लासरूम कोचिंग में उनको बस 3 दिन होते हैं, 4 डेज 5 डेज होते हैं, तो वो उतना डिटेल में एक्सप्लेन नहीं कर पाते. तो आप अगर आपको सेकेंड ईयर में हो एंड आप मैनेज कर सकते हो, मोस्टली हो ही जगह मैनेज करोगे, तो गो थ्रू द वीडियोज़. क्वेश्चन बैंक में उतना लाइक आप कर भी सकते हो, 4 ही सब्जेक्ट है, डोंट फोकस ऑन फर्स्ट एंड फाइनल ईयर, थर्ड फर्स्ट थर्ड फाइनल. करना है तो प्रैक्टिस के लिए कर सकते हो, बट वो मस्ट नहीं है. आई वुड से वीडियोज़ आर द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, तो यू जी पीरियड में इंपॉर्टेंट है फॉर क्लियरिंग योर बेसिक्स एंड मेकिंग योर कॉन्सेप्ट्स वेल. थैंक यू. डॉक्टर अशरफ, माय इंटर्नशिप विल स्टार्ट 1st March. ओके. एंड I am saying ke okay, myself Harish Mehman, and I have passed my final year MBBS in February. I am saying ke agar main marrow ka video lectures plus uske sath sath jo bhi faculties hai unhi ki review books agar sath sath mein padhu, matlab jis subject ka aur jis author ka aapne video dekha hai usi ki author ki review book dekhe, to what wo benefit karegi? हाँ तो ऑब्वियसली इट्स ओके, बट लाइक इफ इंटर्नशिप यू एबल टू मैनेज सीइंग मोस्ट ऑफ द वीडियोज, लाइक नॉट ऑल बट मोस्ट ऑफ, इफ यू एबल टू मैनेज सीइंग होल मोस्ट ऑफ द वीडियोज अलॉन्ग विद क्वेश्चन बैंक. बट इंटर्नशिप में क्वेश्चन बैंक टेस्ट सीरीज को इंपॉर्टेंस ज़्यादा देना, बिकॉज वीडियोज अगर सारे ना हो तो इट्स ओके. जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट, ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो उस पर ज़्यादा फोकस करना. आपका क्वेश्चन इज लाइक रिव्यू बुक विच यू वॉन्ट टू गो ऑफ द सेम ऑथर, तो उसका कोई इश्यू नहीं है. अगर आप कंफर्टेबल हो रिव्यू बुक से तो आप डेफिनेटली यू कैन गो फॉर इट. बेसिकली मेरा हमेशा ये रहता था लाइक आई डिडंट यूज टू फॉलो व्हाट ऑलवेज माय सीनियर्स से, सीनियर के एडवाइस रहता था वो रिव्यू बुक मैं आई वुड गो टू द शॉप और आई वुड गेट फ्रॉम माय कलीग और माय सीनियर, मैं उसको थोड़ा देखता था कि मैं मेरे लिए कंफर्टेबल है कि नहीं. तो आपके लिए रिव्यू बुक कंफर्टेबल है, ऑलमोस्ट मोस्ट बुक विल कंटेन द सेम कंटेंट्स ऑथर, बस इतना है कि बट प्रीफर द बुक विच आर रिटन बाय द एक्सपर्ट फैकल्टी, इतना ही है बस मैं बोलूँगा. बाकी ऑल रिव्यू बुक्स आर इक्वली गुड, आपको कंफर्टेबल होना चाहिए वो पढ़ने में, बिकॉज वे ऑफ प्रेजेंटेशन कुछ बुक्स की थोड़ी अलग होती है तो आपको शायद वो पसंद ना भी आए. दैट इज़ ओनली इंपॉर्टेंट थिंग. आप कंफर्टेबल हो एक रिव्यू बुक को तो फिर दूसरी रिव्यू बुक को भी मत पढ़ना, एक सब्जेक्ट में तो एक इज लाइक मच मोर देन इनफ. एंड ऑन द बेसिक ऑन रिलीजियस थिंग, आपका कोई स्पेशल जैसे कुछ हीरोज़ यासीन पढ़ना या फिर कोई अलग एक अच्छा अमल कोई? लाइक हमेशा जो भी 5 वक्त की नमाज कंपलसरी फॉर एवरीबडी एंड हमको ऑलवेज पढ़नी चाहिए, वो तो बेसिक है, इट्स नॉट ऑप्शनल थिंग. स्टडी शुड नॉट नेवर बी अ बैरियर एंड वो बैरियर कभी नहीं बनेंगे अगर आप करना चाहोगे तो. लाइक हर नमाज के बाद मैं लाइक ऑलवेज अल्लाह से दुआ करता था स्पेसिफिकली वॉट एवर जो भी मेरे काम हो, बिकॉज नमाज के बाद हमेशा दुआ कबूल होती है. आई ऑलवेज यूज़ टू डू दैट एंड ऐसा एकदम स्पेसिफिक नहीं था, बट आई यूज़ टू लाइक गो फॉर सूरह यासीन ड्यूरिंग माय मॉर्निंग आफ्टर फजर. Most of the days, not always, most of the days. I'm Sofian, in 3rd, 1st and JMS, I joined DEMS. Sir, what was your routine
during your UG period or when prepared for? You are in third? Third first. What was your routine? Which can inspire us to modify our routine? So as I told you, because UG period mein maine koi class nahi kiye the. Okay. But agar aapne third first mein class join kiye hain, to probably aapke internship mein possible nahi hoga, isliye join kiye. It's okay. Third first mein it's second year mein mat join karna, bas itna jaldi karne ki zarurat nahi hai. Third first mein karna, uska disadvantage ek hi hota hai. उसको बेनिफिट भी एक है एंड डिसएडवांटेज भी एक है. लाइक आपने कभी टेक्स्ट बुक पढ़ी नहीं होगी वो सब्जेक्ट की जो फाइनल ईयर की आप पहले की शायद ना पढ़ी हो, सपोज ना पढ़ी हो. आपको फैकल्टी पढ़ाते तो कभी भी लगता है ये तो सब चीज़ आपको नहीं लगेगी, आपने कभी खुद से पढ़ी नहीं है. तो उसका एडवांटेज भी होता है बिकॉज फैकल्टी एक्सपर्ट है, तो आपको वो बहुत लाइक दे विल मेक यू कंसेप्चुअली वेरी क्लियर एट दैट टाइम. 3 से 5 दिन में आपको पूरा सब्जेक्ट पढ़ाएंगे. बट लाइक वैसे मैंने बोला कि लाइक 3 डेज में पूरा सब्जेक्ट समझना हमारे लिए वो डिफ़िकल्ट है, वो तो पढ़ाते हैं हमको. तो लाइक अगर आप ऑलवेज हैव अ हैबिट ऑफ राइटिंग नोट्स, मैं पुअर था राइटिंग नोट्स में, बट अपनी नोट्स हो तो बेस्ट थिंग होती है हमेशा. वो नोट्स पूरी बनाना अच्छे से एंड ऑलवेज गो होम एंड रिवाइज इट. यूजी पीरियड में आपके पास तो इतना टाइम होता है कि आप नोट्स तो आराम से पढ़ सकते हो, बट ऑलवेज फोकस ऑन टेक्स्ट बुक्स. डोंट स्किप के मेरा तो पूरा सब्जेक्ट हो गया है एंड मैं नोट्स पढ़ लूँगा सब्जेक्ट और, ऐसा नहीं होता. बिकॉज सब्जेक्ट 3 दिन में पूरा सब्जेक्ट नहीं पढ़ा सकते, पूरा उसमें कवर नहीं हो सकता. टेक्स्ट बुक तो आपको स्किप कर ही नहीं सकते नहीं हो. तो अब ऐसा है कि हर सब्जेक्ट का जैसे हुआ तब आके ही तुरंत पूरे नोट्स को अगेन फिर से पढ़ लो. बिकॉज फर्स्ट टाइम में कभी भी क्या होता है, हम सिर्फ लिखने में रह जाते हैं. तो अब पढ़ोगे तो आपको व्हेन यू रीड सेकंड टाइम थर्ड टाइम मोर एंड मोर थिंग्स विल बी क्लियर फ्रॉम द सेम बुक. इट्स ट्रू फॉर एवरीथिंग, टेक्स्ट बुक हो के रिव्यू बुक हो के क्लास नोट्स हो, फर्स्ट टाइम पढ़ने में उतना सारा क्लियर नहीं होता जितना आप सेकेंड थर्ड टाइम में होता है. हाउ मच आर स्टडिंग आवर? तो नॉर्मली यूजी पीरियड में तो हमारा यूजुअली 4-5 तक तो फर्स्ट सेकंड ईयर में तो हमारा हो जाता है. उसके अलावा मेरा अबाउट एटलीस्ट 4 आवर्स तो रहता था रूटीन डेज में. एंड एग्जाम टाइम आई यूज़ टू गिव टू मच टाइम, लाइक एटलीस्ट 8 to 10 hours पर डे एग्जाम के टाइम में मेरा उतना रहता था एटलीस्ट. थैंक यू. એટલે એક સજેશન ડૉક્ટર અશરફનું છે કે વી કેન મેક અ વોટ્સઅપ ગ્રુપ. જેટલા બી અહીંયા આવ્યા છે હી વિલ બી ઓલ્સો દેર ઇન ડેટ વોટ્સઅપ ગ્રુપ. એટલે વોટ એવર ક્વેરી યુ હેવ યુ કેન આસ્ક ઇન ડેટ વોટ્સઅપ ગ્રુપ. રાઇટ નાઉ ઓલ્સો યુ કેન આસ્ક. વી હેવ ડૉક્ટર અયાઝ એન્ડ ડૉક્ટર નવાઝ ઓલ્સો, દે આર ઓલ્સો અ નીટ ટોપર. અયાઝ રેડિયોલોજી 3rd યરમાં છે અને ડૉક્ટર નવાઝે પીડીઆ ક્લિયર કરી લીધું છે. એટલે હી વિલ ઓલ્સો ફોકસ ગીવ સમ ટિપ્સ ઓલ્સો. Can I ask one question? Yeah, sure. Assalamu alaikum, Dr. Ashraf. I want to ask, I am a final year student. So, have you attended your daily college, classes? Because it, I found very vestige of time. Okay, I would say. Good question, I know that. Mention karna reh gaya. Mujhe mention karna chahiye. Ab usme aisa hai ki, I know some subjects or some teachers would be boring for you. ओके आई नो आई एक्सेप्ट इट. कुछ सब्जेक्ट कभी कभी बोरिंग होता है हमारे लिए पढ़ना, बट थिंग इज़ आप अगर आप क्लास में जा ही रहे हो, अटेंडेंस आपको कंपलसरी आपको जाना ही है जब आप अटेंड कर रहे हो, तो बेटर है कि जो पढ़ा रहे हो उसको ध्यान से सुनो, ध्यान से अटेंड करो. उसका बेनिफिट लाइक आपको कोई उससे हार्म नहीं होने वाला, कोई नुकसान नहीं होगा. दे नेवर टीच यू रॉन्ग थिंग्स, गलत तो पढ़ाएंगे नहीं. जस्ट द वे ऑफ टीचिंग इज़ लाइक समटाइम्स डिफिकल्ट फॉर अस टू अंडरस्टैंड. जो भी है आधा घंटा एक घंटा जो भी लेक्चर होता है अटेंड, उसको नेवर स्किप. मैंने कभी स्किप नहीं किया. लाइक अटेंडेंस वाज लाइक एटलीस्ट 95% अटेंडेंस थी मेरी, मैंने कभी स्किप नहीं किया वो. उसमें तो कोई लाइक आपको अटेंड करना ही है, आपको ऑप्शन है कि मैं नहीं करूँगा चलेगा. एंड सेकेंड थिंग इज़ अगर आप नहीं करोगे तो घर जाके आप उस टाइम पर पढ़ने वाले तो हो नहीं कि मैं बस 2 घंटे में सब्जेक्ट खत्म कर दूँगा या टॉपिक खत्म कर दूँगा, वो होता नहीं कभी. तो बेटर है कि आप अटेंड रेगुलर करो ही उसको. आई ऑलवेज एडवाइस कि नेवर स्किप. थैंक यू. वेलकम. Good evening everybody. Assalamu alaikum. I am Dr. Nawaz. Already cleared my MD Pediatrics. I cleared my NEET PG in 2015. I secured 1017 rank after getting
not qualified for 2 years. So my preparation was not ideal as Ashraf. Ashraf started preparing for the NEET PG from second year itself. I started in my time, it was a trend to start preparation in internship. So we did classes in internship. I also did the Bhatia classes. And after that, I took 1 year drop. And during that drop, I reviewed all the review books as Ashraf mentioned. Of course, I had different review books, but Ashraf mentioned very well, so I will not go into the detail. I will mention some principles, okay, to prepare for the NEET PG. So first of all, you need to have one good timetable, okay. Take a time, make your timetable according to your strength, okay. You can have realistic timetable. आप ऐसा नहीं कह सकते कि भाई 3 दिन में मैं biochem खत्म कर दूँगा या 2 दिन में मैं NAT खत्म कर दूँगा. वो possible ही नहीं है, ठीक है. आपको आपकी speed के हिसाब से realistic timetable बनाना है, क्योंकि अगर आप realistic timetable नहीं बनाओगे, then you will go into depression, okay. क्योंकि आपका target वो खत्म नहीं होगा. अशरफ ने बोला जिस तरह से आपको एक टारगेट होना चाहिए कि आपको कितना रैंक चाहिए, ठीक है. इनिशियली व्हेन आई स्टार्टेड माय प्रिपरेशन आई गॉट नॉट क्वालिफाइड इन माय इंटर्नशिप, सो आई टारगेटेड विदिन 5000 रैंक फॉर माय नेक्स्ट ईयर प्रिपरेशन. सो ड्यूरिंग स्टार्टिंग आई टारगेटेड ओनली 5000, बिकॉज तब 5000 में अच्छा क्लिनिकल हमको मिलता था. सो यू शुड हैव वन गुड आइडियलिस्टिक रियलिस्टिक टाइम टेबल फॉर यू, गुड रिव्यू बुक्स, ओके. एंड फॉर नीट पीजी पेपर ऐसा होता है कि यू शुड नो समथिंग अबाउट एवरीथिंग एंड एवरीथिंग अबाउट समथिंग, ओके. कुछ टॉपिक्स ऐसे होते हैं जिसमें आपको बहुत डिटेल में पता होना चाहिए, जिसके लिए आपको शायद हो सकता है कि रिव्यू बुक्स के साथ साथ आपको टेक्स्ट बुक हैरिसन है नेल्सन है कुछ टॉपिक्स आपको उसमें से देखने पड़ते हैं आपको. और कुछ टॉपिक ऐसे होते हैं जिसमें आपको सिर्फ आपको ओवरव्यू चाहिए, उसके लिए रिव्यू बुक इज इनफ. आई एम स्पेसिफिकली टॉकिंग अबाउट नीट पीजी प्रिपरेशन, नॉट फॉर द यूजी एंड पीजी प्रिपरेशन, ओके. सो रिव्यू बुक इज सफिशियंट फॉर पीजी. अदर थिंग इज यू हैव टू मैन डू. इसमें कैसा होता है नीट पीजी के लिए आपको सख्त मेहनत करनी है, लेकिन सिर्फ सख्त से नहीं चलेगा, सख्त के साथ सतत मेहनत करनी है. आप एक दिन 12 घंटे 14 आवर्स पढ़ के बहुत सारा ख़त्म कर दिया, फिर 3 दिन तक आराम करो, ऐसा नहीं करना है आपको. आपको रोज़ आपका एक शेड्यूल के हिसाब से पढ़ना है, ओके. और उसी के हिसाब से आपको फॉलो करना है. एक दिन पढ़ा 3 दिन आराम किया, ऐसा नहीं कर सकते आप. और यूजी टीचिंग जिस तरह आपने किसी ने क्वेश्चन भी पूछा था, यूजी टीचिंग को आप अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकते, क्लिनिकल पोस्टिंग्स को अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकते. बहुत सारी जगहों पर इतना यूजी टीचिंग अच्छा नहीं होता है, लेकिन यू हैव टू डू ऑन योर ओन ऑल्सो, ओके. दूसरा एक बात, डॉक्टर मोहम्मद हुसैन साहब ने बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा था फेसबुक व्हाट्सअप वगैरह के बारे में. देखो ऐसा है कि नीट पीजी प्रिपरेशन आपको पता है कॉम्पिटिशन है आपके लेवल के, या फिर हो सकता है 2-3 साल से प्रिपरेशन कर रहे लोग आपके साथ कॉम्पीट कर रहे हैं, तो आप आइसोलेट होकर प्रिपरेशन नहीं कर सकते. यू हैव टू स्टे इन द फ्लो, दूसरे किस तरह से प्रिपेयर कर रहे हैं वो भी आपको ध्यान रखना है. सो व्हाट आई डिड सर, व्हेन आई वाज प्रिपेयरिंग, बहुत सारे फैकल्टीज के पेजेस अवेलेबल है फेसबुक पे, उनके पर्सनल ग्रुप्स भी है फेसबुक पे. देवेश मिश्रा पैथोलॉजी के, विवेक जैन है, गर्ग है, अश्विनी कुमार, DBMCI का भी खुद का भाटिया का भी है पेज, डैम्स का पेज है. उस वो पेज को लाइक करो, वो लोग ऑनलाइन बहुत सारे क्वेश्चंस, बहुत सारे टॉपिक्स, बहुत सारे अपडेट्स, बहुत सारे ऐसे कन्फ्यूजन वाले जो क्वेश्चन होते हैं वो फेसबुक पे डालते रहते हैं. सो मैनी टाइम्स व्हेनेवर यू गेट फ्री यू सी द न्यूज़ फीड्स बराबर फेसबुक की, तो आपको वो सारी इन्फॉर्मेशन मिलती रहती है. हमारे क्लास का व्हाट्सअप ग्रुप था, उसमें भी हम लोग इस तरह से मतलब डिस्कस करते रहते थे. दूसरे ऐसे क्लासेस के भी व्हाट्सअप ग्रुप चलते हैं स्पीड के, DBMCI के, वो लोग रोज़ 15 क्वेश्चन 20 क्वेश्चन भेजते हैं, आप उसके आंसर दो, एट द एंड ऑफ द डे दे विल गिव द राइट आंसर. सो आपको इस तरह से आप सोशल मीडिया का भी एक सही तरह से इस्तेमाल करके एक फ्लो में रह सकते हो. सो आई थिंक दैट इज़ फ्रॉम माई साइड.
Assalamu alaikum everyone, I'm Dr. S. Dabiwala. I'm a third year resident in radiology, and when I had given NEET, that was in 2016. So I had secured 1530 rank. It was not compulsory for us. So our preparation basically, actually Ashraf's preparation is very ideal, alhamdulillah, it's very ideal. We can think that we will do preparation for this day, inshallah. But we started preparation in internship, and just before 1 year back, it's like my seniors, a lot of people from my college had secured within top 50. So they actually had given certain recommendations. He's already mentioned the books and all, but certain things that which I would like to tell you is, first thing, there is no secret ingredient. If you're looking for something that Ashraf will give you, some jadu tona mantal kuch aa jayega, that's not going to happen. What is going to happen is, the success is not behind in a method of preparation or anything. The success comes from Allah, you have to remember that. Yes. But the effort is from your side. I mean, the hadith of Prophet ﷺ has already said, you tie your camel and then put your trust in Allah. So you need to remember this thing first. You have to make efforts. You cannot say that I did not do anything and I want rank. That is first thing. The other thing, dusri baat tumko is baat ka khyal rakhna hai ki preparation doesn't start 2-3 months later on. You need to have a timetable, as everybody has stressed apart. And that timetable has to be persistent throughout the year. And you also have to have, the most important fact is, a revision schedule. As Ashraf said, at least 2-3 months you have to have the revision schedule. Without revision, you won't be able to recall. I mean, even if you prepare till the December, every subject, everything you have read, you won't be able to recall anything. Then there is another second thing. When you have revision schedules, one of my seniors had said something very good about solving MCQs. Like, when you appear for MCQs, there are areas where you are very strong, there are areas where you are not strong, and then there are controversial areas. So when you solve MCQs, what we used to do in our time is... I am sorry to intervene. Meri khane ki gaadi rok di, 66... Kaunsa number? GJ6O... GQ... 6886, beech mein gaadi hai, mere khane ki gaadi rok di. Sorry sir, aa rahe. So that was what I was telling. So what they used to do, the trick was, wo log MCQ solve karte the, and that's what they told us, and we also followed the same thing. And then they would circle the MCQs or the topics which they get wrong or they are not good at. Matlab test mein kuch MCQs galat hue, wo topics ka wo log ek, either they used to make a list or they used to circle those MCQs. The good thing about those MCQs would be, then you go back and you refer those theories in more detail. You just check out, okay, what was the concept that you got wrong? Maybe it was a concept, or maybe it was a fact that you got wrong. Then these are the MCQs, simple fact-based MCQs or concept-based, you add in your notes itself. So you have a compiled note at the end for revision. And at the end, when you want to see which you are already going to be reading the notes, but when you want to see which areas you are weak, then you have to work on those weak areas. So these MCQs at the end will help you to check out. You might not remember at the end which MCQs you got wrong previously, but you have circled it, then you can have a review of these MCQs at the end. So that is one fact. A fourth fact is, it is not going to be the controversial MCQs or a weird syndrome that is going to get you a rank. It is the basic concepts that is going to get you a rank. If something is controversial, then everybody will have different answer and everybody will get it wrong. It doesn't matter to you. But if something is very basic, usme tum galti karte ho, to tumhara rank usse decide hota hai. Matlab controversial se tumhara rank decide nahi hoga. Tumhara selection uspe depend nahi karega. So you don't get like lost in controversial MCQs, jiske bahut ajeeb syndromes hai, uski theory padhne baith gaye, ya kuch topic mein se kuch ek do MCQs kabhi puche hain bahut saalon pehle, tum usi mein time de rahe ho, aisa bhi nahi hona chahiye. So ek baat ka khyal rakhna hai. Fourth thing with Facebook and WhatsApp, there are three things. Hamare time pe there were some people that what they used to do was, they would post questions and then there would be like misguided answers. So you have to be careful about that. Don't get too much involved in that. You have to be very specific. Tum kisko follow kar rahe ho, and don't get lost in those questions which are posted on social sites. Like you don't need to leave your preparation aside and just focus on those questions. Oh, everybody knows this, I don't know this. Aisa nahi hona chahiye. The notes will always be the base of your preparation that you make, either in UGs or even in the PG class. Notes tumhara base hai. Then you have the way of assessment is the question banks and the test series. So usme tumhe pata chalega ki kaun se areas sahi nahi hai tumhare, ya tum kaun se areas mein tum lag kar rahe ho. To wo sari cheeze tum
अल्टीमेटली नोट्स में ऐड करके एक कंप्लीट रिविजन मॉड्यूल बना सकते हो एंड दैट रिविजन मॉड्यूल इंशाल्लाह शुड हेल्प यू गेट थ्रू. आई मीन आई होप इफ यू हैव एनीथिंग टू आस्क यू कैन आस्क. अस्सलाम वालेकुम. एनी मोर क्वेश्चन? दिस विल बी अ लास्ट क्वेश्चन. Then we'll close the lecture of Dr. Ashraf and we'll move forward with other program. We'll continue. Assalamu alaikum. Ashraf bhai, I am Naved Khan from GMERS. We have been talking before also. I had one simple question, like editions of books keeps on changing. So like you just said that for example for medicine we have to continue from Harrison if possible after mid of second year. So by the time I reach my third year, if there is a new edition upcoming for Harrison, and you know the size of Harrison and even the cost that keeps on increasing drastically. So my question is that we should continue with new editions are important or like it's fine continuing with this edition with us. Change of one edition, it won't like be a drastic change. तो लाइक जो भी चेंज होंगे मोस्टली वो फोकस हो ही जाएंगे. अगर आप एक्टिव हो ऑन एनी ऑनलाइन थिंग्स मोस्टली अपडेट्स आपको मिल ही जाएंगे जो भी काम के अपडेट्स हैं. एंड दूसरी चीज़ है अगर कोई रिसेंट एकदम रिसेंट अपडेट है लास्ट वन ईयर या सिक्स मंथ का रिसेंट अपडेट है या कोई एकदम नई बुक आई है तो आई डोंट थिंक नीड पीपल लाइक दे विल लाइक आस्क फ्रॉम दैट ओनली. तो ऐसा इतना टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है कि अगर मेरा उतना पार्ट छूट गया जो बाकी सब है वो तो पहले हमको क्लियर करना है. तो वो ड्रास्टिक चेंज नहीं होता 19 से 20 नो डाउट थोड़े चेंजेस होते हैं बट बुक तो बेसिकली वही रहने वाली है. सिर्फ जो अपडेट्स अगर आपको लगता है कि आपको जान यू शुड नो दैट तो आपको कहीं ना कहीं से ऑलवेज आज के ज़माने आपको मिल ही जाने वाले कोई ना कोई तो आपको कहीं ना कहीं से वीडियो या कुछ ना कुछ मिल ही जाएगा. आपको अपडेट्स मिल जाएंगे ऑलमोस्ट ऑल सब्जेक्ट्स के. तो मतलब जो पहले हमने फाइनल ईयर या जो ईयर्स के हमने सब्जेक्ट्स सेकेंड ईयर से चालू कर दिए वी कैन कंटिन्यू विद द सेम बुक थ्रू आउट. सिर्फ रिव्यू बुक के बारे में ऐसा बोलूँगा कि फर्स्ट ईयर में डजंट मेक डिफरेंस फॉर द एडिशन. बहुत फ़र्क नहीं पड़ता फर्स्ट ईयर में बेसिक सब्जेक्ट से बट फॉर सेकेंड ईयर सब्जेक्ट्स तो अब कुछ लोग बोलेंगे कि सेकेंड ईयर में रिव्यू बुक लें फिर फाइनल इंटर्नशिप में फिर से लें. बट जैसे मैंने बोला कि इंटर्नशिप में मैंने रिव्यू बुक्स को फोकस नहीं किया था लाइक समबडी वुड डू एंड वो कोई गलत चीज़ नहीं है. रिव्यू पढ़ सकते हो आप बाद में लेकिन फिर अगर दो तीन साल का फ़र्क है तो इट्स ओके नो इश्यू विद दैट. इवन मोस्ट ऑफ द सब्जेक्ट्स कुछ अपडेट्स जो होते हैं आप अगर आपने रिसेंट क्लास किए होंगे या कुछ ऑनलाइन किया तो आपको अपडेट्स मोस्टली मिल जाएंगे. बट फिर भी आपको लगता है कि आपको बहुत चार पाँच साल पुरानी बुक है तो आप बेटर टू गो फॉर न्यू वन. तो इसलिए यूजी पीरियड में अगर ऐसा होता है पॉसिबल है तो गेट दी सेकेंड हैंड बुक्स ड्यूरिंग यूजी पीरियड. अगर आप फ्यूचर में प्लान कर रहे हो कि मैं फिर से पढ़ूंगा रिव्यू बुक तो वन यू कैन गो फॉर द न्यू बुक्स इवन यूजी आल्सो व्हिच आई डिड. ओके थैंक यू. थैंक यू डॉक्टर साहब तशरीफ रखिए. हाँ प्लीज. सबसे पहले तो लाइक लास्टली आई वुड लाइक टू मेंशन 3-4 थिंग्स. सबसे पहले तो हमेशा अपने अल्लाह पे पूरा भरोसा रखना है जो हमारा बेसिक है. एंड ऑलवेज ट्राई टू बी पंक्चुअल विथ योर रिलीजियन. चाहे आप कोई भी फील्ड में हो कहीं भी जगह पे हो हमेशा अपने रिलीजियन को बेसिकली आपको हमेशा अपने रिलीजियन को टाइम देना है. बेसिकली वही आपको एक इनर विल पावर देगा इनर मेंटल पीस देगा. एंड बट बेसिकली वो आपका इट्स अ वे ऑफ लाइफ ओनली. उसको अलग नहीं करना है वो मेरे लिए मैं बाद में करूँगा या अभी मुझे पढ़ने का टाइम है मैं भी कर लूँ बाद में. नहीं बेसिकली वो हमारा पार्ट ऑफ लाइफ है वे ऑफ लाइफ है. इट शुड ऑलवेज बी गिवन प्रायोरिटी. सेकेंड थिंग जो मैं बोल रहा हूँ इतना सारा बोलने के बाद मैं बोल रहा हूँ कि वन साइज डजंट फिट फॉर ऑल. जैसे मैंने प्रिपेयर किया है जो है मैंने प्रिपेयर किया है शायद किसी को वो सूट ना भी करे तो इट्स ओके. एज आई सेड आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस है. आपको अपने लिए वर्कआउट करना है कि मेरे लिए कौन सा बेटर होगा. फिर डोंट गेट जस्ट उस पर सोचने मत बैठ जाओगे तो इसने ऐसा किया है इसका फर्स्ट रैंक आया तो मैं करूँगा तो मेरा भी आ जाएगा. ऐसा नहीं होता. अपने लिए कौन सा बेटर है बेस्ट वे है आपको वो सिलेक्ट करना है. दूसरा चीज़ है देयर इज़ नो शॉर्टकट टू गेट गुड मार्क्स इन एनी एग्ज़ाम. आपको हमेशा लाइक मेरा बेसिक वॉज लाइक कि मैं इंटर्नशिप के बाद मेरा पॉसिबल था अच्छा रैंक लाना कि आई स्टार्टेड वेरी अर्ली. फर्स्ट थिंग वॉज सेकेंड थिंग वॉज आई वॉज लाइक थोड़ा हार्ड वर्क एंड आपको परसिस्टेंट हार्ड वर्क करना पड़ेगा.
आप कुछ दिन करोगे फिर कुछ दिन स्किप कर दोगे इवन ड्यूरिंग योर लास्ट सिक्स मंथ प्रिपरेशन तो वो नहीं चलेगा, आपको परसिस्टेंट रहना पड़ेगा थोड़ा. एंड ऑलवेज सेट योर गोल्स हाई, भले वो आई नो इट कैन नॉट बी बेसिकली हर एक का 100 में अंदर नहीं रैंक आ सकता, 100 लोगों का ही आएगा, लेकिन अपना एम हाई करने में कभी लाइक वी शुड नेवर लाइक अभी हमको कभी ड्रीम देखने में कंजूसाई नहीं करनी है कि मुझे मेरे यहाँ मिल जाएगा तो चलेगा. ऑलवेज गो फॉर बेस्ट इंस्टीट्यूट्स, एम फॉर दैट. अगर बाद में अगर नहीं आता है तो फिर दैट्स ओके, उसका बड़ा इशू नहीं है. बट आपको पहले से आपने अगर अपना एम लो रखा है तो आप प्रिपेयरिंग थोड़े कम सेल्फ मोटिवेशन से करोगे, थोड़ी कम सेल्फ कॉन्फिडेंस से करोगे, तो वो बेनिफिट होगा. अगर आपने एम हाई किया है वो आपको अचीव करना ही, ऐसा नहीं है या नहीं मिलेगा तो आप बेसिकली आपको बहुत नुकसान हो जाएगा, ऐसा भी नहीं है. लेकिन अगर एम हाई करोगे तो आप कुछ ज़्यादा अच्छा कर पाओगे. इसलिए मैं हमेशा बोलता हूँ अगर इफ यू गेट 90+ मार्क्स लाइक इन जनरल टॉकिंग 90+ मार्क्स यू हैव टू प्रिपेयर फॉर 100 देन ओनली यू विल गेट 90+ बिकॉज नोबडी कैन बी परफेक्ट. आपको अपना खुद का बेस्ट देना है बस. एंड फाइनली लाइक बेसिकली आई हैड रेड ड्यूरिंग 4.5 ईयर्स, तो मेरे बेसिक्स एंड कंसेप्ट क्लियर थे, वही एक रीज़न बेसिक था जिसकी वजह से मेरा इंटर्नशिप के बाद मेरा फर्स्ट रैंक पॉसिबल था. जज़ाकअल्लाह. शुक्रिया डॉक्टर अशरफ साहब, आपका बेसिक तो इतना क्लियर है कि फेसबुक पे जब हम लोगों ने पोस्ट डाली ना डॉक्टर अशरफ साहब की, तो किसी ने लिखा था कि उसके चेहरे का सजदे का निशान उसकी कामयाबी की गवाही देता है. उनका बेसिक क्लियर है और वो बेसिक जो है ना सीधा अर्श मौज़म को जोड़ता है, और जब वहाँ से ताल्लुक़ हो जाता है ना तो दुनिया की कोई ताकत, दुनिया का कोई 56 इंच का सीना आपको नहीं रोक सकता. हम चलते हैं अवार्ड्स की तरफ, लेकिन वो बहुमान की तरफ, लेकिन उससे पहले हमारे बीच में दो मौजूद मेहमान हैं. डॉक्टर अब्दुल कदीर साहब हैं जो शाहीन ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशंस के चेयरमैन हैं, 30 स्कूलें और 11 कॉलेजेस आप चलाते हैं कर्नाटक में, गुजरात में, यूपी में, दिल्ली में, औरंगाबाद में और अब बिहार में भी. इससे बड़ी बात यह है कि पिछले 4 सालों में इन्होंने मुल्क को 900 डॉक्टर दिए हैं. मैं इनको दावत खिताब दूं उससे पहले उनके बाजू में हमारे अहमदाबाद के मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली जनाब गयासुद्दीन शेख साहब हैं. कल ही आप उमरा करके तशरीफ़ लाए, जब हमने दावत दी तो मदीना मुनव्वरा में आप तशरीफ़ फरमा थे, हमने दावत दी, हमारी दावत को उन्होंने कबूल किया और सफ़र करने के बाद आने के बाद एक पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव होता है उसकी अपनी मसरूफियात बहुत ज़्यादा होती है, इतवार के दिन वक्त निकाल के आए, हम आपके बहुत बहुत शुक्रगुजार हैं. मैं कदीर साहब को दावत खिताब देता हूँ और मुबारकबाद, वेलकम, थैंक यू बहुत होता है. हम उनकी कामयाबी की वो चाबियाँ जानना चाहते हैं जो कदीर साहब को उस मुकाम तक ले गई. जनाब अब्दुल कदीर साहब. अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहु. बड़ी खुशी हुई यहाँ पर आ जाकर, और मैं मुबारकबाद दूंगा डॉक्टर अशरफ केसरानी साहब को, जो वाकई जो है पूरे हिंदुस्तान में नौजवानों की हिम्मत बढ़ा दिए, और ख़ास तौर पर उम्मत मुसलमान के नौजवान जो कभी एहसास से कमतरी का शिकार भी हो जाते हैं, उनको इस तरह से एहसास से कमतरी का शिकार होने की ज़रूरत नहीं है. जनाब गयासुद्दीन साहब एमएलए, मेरे अजीज़ दोस्त ज़ुबैर गोपलानी साहब, दीगर मेहमानान यहाँ पर तशरीफ़ फरमा, मौजूद हजरात और फ्यूचर के डॉक्टर्स, मैं आप तमाम को मुबारकबाद दूंगा, ख़ास तौर पे फ्यूचर के डॉक्टर्स. यकीनन ज़रूरत है डॉक्टर्स की, शायद हिंदुस्तान में अभी 66 लाख डॉक्टर्स की का शार्टेज है. इंडिया में सिर्फ अराउंड 60,000 डॉक्टर्स सालाना बन रहे हैं, सालाना सिर्फ 60,000 डॉक्टर्स बन रहे हैं, शार्टेज है. और एक सीट के लिए तकरीबन
23-24 लोग जो है कॉम्पीट कर रहे हैं. मैं मुबारकबाद दूंगा, आप इस प्रोफेशन में, एक नोबल प्रोफेशन में दाखिल हो चुके हैं. अशरफ साहब की बातें बड़ी प्यारी थी, मुझे बड़ा अच्छा लग रहा था. अगर आप ये इरादा कर लें, ईमानदारी से प्रैक्टिस करेंगे, गरीबों का ख्याल रखेंगे, बस कॉरपोरेट हॉस्पिटल्स की ज़रूरत को पूरा करने के लिए गैर ज़रूरी जो है मिसगाइड करते हुए लोगों को ये नहीं कहेंगे कि छोटी जान ख़तरे में है, बड़ी जान ख़तरे में है, अब्बा को बचा लो, आपको क्या कम है, मिसगाइड करके ICUs को भर दिया जाता है कई दिनों तक. अगर इससे परहेज करते हुए ईमानदारी से प्रैक्टिस करने का इरादा कर लें तो आज से आपका कॉलेज जाना आना इबादत है, क्लास में पढ़ना इबादत है, सब्जेक्ट के लिए PG के लिए प्रिपरेशन करना आपके लिए इबादत है. ये नोबल प्रोफेशन है, टीचिंग हो और मेडिसिन हो. जैसा कि ज़ुबैर भाई ने बताया, अल्हम्दुलिल्लाह बीदर एक छोटा मुकाम है, बहुत छोटा मुकाम है, वहाँ पर आज से 15 साल पहले एक भी मुस्लिम लेडी डॉक्टर प्रैक्टिसिंग नहीं थी. लोग हैरान थे कि ऐसा कैसा डिस्ट्रिक्ट है. मैं जब बेंगलोर में किसी फंक्शन में इस बात का जिक्र कर रहा था तो लोग हैरान थे. अल्हम्दुलिल्लाह जुमला 1200 स्टूडेंट्स को हम गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेजेस में भेजने में कामयाब हुए हैं, और उसमें अक्सरियत जो है अक्सरियत गरीब लड़कों की लड़कियों की होती है. एक एक घर में 6-6 डॉक्टर, एक एक घर में 6-6 डॉक्टर, एक बच्चे से जो है एक गांव में तब्दीली. अभी वो बच्चे जो है, मैं फिक्र करता था उस ज़माने में, आज से 8-10 साल पहले सोचता था मैं बच्चों को और हमारी बेटियों को मोटिवेट करके मेडिकल की तरफ भेज रहा हूँ, MBBS सीट करवा रहा हूँ, आगे क्या होगा, उनके PG का क्या होगा, और फिर उसके बाद उनकी ज़िंदगी का सेटलमेंट क्या कैसा होगा, एक फ़िक्र होती थी. लेकिन आज अल्लाह का फ़ज़ल है, हम देख रहे हैं हमारे बच्चे माशाल्लाह तकरीबन सबको PG सीट मिल रही है, सबको PG सीट मिल रही है, और वो आज PG मुकम्मल करके बीदर और हिंदुस्तान भर के कोने कोने में फैल रहे हैं. इत्तेफाक़ की बात है, मैं ज़ुबैर भाई के साथ अभी साउथ अफ्रीका का एक दौरा किया, वहाँ पर मेरा एक स्टूडेंट मिल गया, धनराज, एक गांव का स्टूडेंट, एक गवर्नमेंट स्कूल से पढ़ के आया था, बिल्कुल निहायत ही गरीब बच्चा, जो सोडा बाटल बेचकर कुछ पैसे जमा किया था, 1000-1500 रुपये जमा किया था, उसके हाथ फूटे हुए थे, सड़े हुए हाथ थे. जब वो 11th में मेरे पास आया था, मैं उसको हॉस्टल में मौका दिया. आज माशाल्लाह टाटा कंसल्टिंग की तरफ से साउथ अफ्रीका में वो जो है कंसल्टेंट की हैसियत से काम कर रहा है जी, DSTV में, एक बहुत बड़ी कंपनी में, मल्टीनेशनल कंपनी में वो काम कर रहा है. बड़ी खुशी हुई है, वहाँ पे हमारी मुलाकात हुई साउथ अफ्रीका में. तो बहल एक एक घर में जो है, एक ख़ानदान की मैं बात यहाँ पे कर दूँ, एक घर में जो है वहाँ पे कल्चर नहीं था बेटियों को पढ़ाने का, बेटों को पढ़ाने का कल्चर नहीं था. 10th तक ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ाया जाता था. एक लड़की जो है, दो बहनों का ऐसा ही किया गया, एक लड़की का जो है हाफिज़ा इशरत को जब मेरे पास लाया गया था 10th में, हम उसकी हिम्मत अफजाई करें, माशाल्लाह आज उनके घर में सगे भाई बहन 6 डॉक्टर हैं, और दामाद बहू को मिला लिए तो 9 डॉक्टर हैं, जिसमें से 6 MD हैं. आपको तरकीब बता रहे थे डॉक्टर अशरफ, तरकीब बता रहे थे सक्सेस का राज जो है वो है सिंपलसिटी, वो है माँ बाप की जो है फरमाबरदारी करना, डिस्ट्रैक्शन से बचे रहना, और इस्लाम पर अमल करना, दूसरों का भला सोचना, अल्लाह का खौफ दिल में रखना. मैं हमारे स्टूडेंट्स को बताता हूँ कि जब कभी कोई सब्जेक्ट ज़रा सा मुश्किल लगे, कोई टेस्ट में ज़रा सा फिक्र लग गई, तो अपने हाथ से 2 रुपये, 4 रुपये, 5 रुपये सदका देना. सदका हर इलाज का जो है, हर मर्ज़ का जो है इलाज है, हर मर्ज़ का इलाज है सदका देना जो है. तो सदक़े से आप जो है फ़ायदा उठाइए. मेरे एक भांजे हैं हकीम हैं, उनके सामने जो है कुछ मरीज़ आके पूछते हैं जब इलाज हो जाता है, तो डॉक्टर साहब, हकीम साहब जो है क्या परहेज़ करना है, तो वो बताते हैं हराम नहीं खाना और पैक्ड फूड नहीं खाना. हराम नहीं खाना ये परहेज़ है,
ये फ्रेज़ है, अगर इस तरीके से जो है आप लोग जो है मैसेज देंगे और ऐसा इरादा रखेंगे, नेक इरादा रखेंगे, तो इंशाल्लाह इंशाल्लाह आपके लिए पीजी सीट हासिल करना बड़ी बात नहीं है। और आप जब बनेंगे तो फिर दूसरों को जो है मदद करने के मौक़ में रहना है। तो हमारे पास स्टूडेंट्स हिंदुस्तान भर से आते हैं, हॉस्टल में तकरीबन 3000 स्टूडेंट्स हैं और इस साल 304 स्टूडेंट्स को गवर्नमेंट मेडिकल सीट भेजने में हम कामयाबी हासिल करें, जो हिंदुस्तान का पूरे कंट्री का 0.77% है और हम 1% की ख्वाहिश के साथ आगे बढ़ रहे हैं। और कर्नाटका स्टेट के 8% सीट हम हासिल कर रहे हैं। इसमें कोई जो है सीक्रेट नहीं है, इसमें बिल्कुल ओपन है। आप देखते हैं हमारे मेहमानान यहाँ पे जो बैठे हुए हैं वो बिदर विज़िट किए हैं, देखे हैं, पाक व साफ माहौल, डिस्ट्रैक्शन फ्री माहौल। ये ख़ास तौर पे जो है 11th एंड 12th में हम बच्चों को जो है इस किस्म के तमाम डिस्ट्रैक्शन से बचा देते हैं। शाहीन आज मोबाइल फ्री है, मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल जो है नहीं होता। ऑटोमोबाइल फ्री है, हमारे स्टूडेंट्स बाइक नहीं लेके आते। को एजुकेशन फ्री है, जिसकी वजह से काफ़ी कुछ सब्जेक्ट पे फोकस करने का मौका मिलता है। ट्यूशन फ्री है, 12,000 स्टूडेंट हमारे कोई ट्यूशन नहीं जाते। कोई ट्यूशन जाता है तो मेरी अपनी इंसल्ट समझता हूँ और उस बच्चे को ट्यूशन कैंसिल करा के और जो है उसकी ज़रूरत को हम अपने कैंपस में पूरी करने की कोशिश करते हैं। साथ ही साथ ये काम करते करते हमको मौका मिला हाफिज़ों के लिए। हम हाफिज़ बच्चे जो कभी ज़िंदगी में स्कूल नहीं गए थे, हाफिज़ हैं, सिर्फ हाफिज़ हैं, दीनी मदरसे में पढ़े हैं, उनको 3 से 4 साल के टारगेट के लिए शाहीन में लेते हैं और उनको स्पेशल कोचिंग देकर उनको डायरेक्ट नीट की कोचिंग देते हैं, साथ ही साथ 11th 12th में। और ऐसे बच्चे इस साल 8 हाफिज़ जो PUC फर्स्ट ईयर 11th एंड 12th हमारे पास किए वो गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में सीट लिए हैं। एक हाफिज़ जो है गोरखपुर का जो कभी स्कूल नहीं गया था वो आज अलीगढ़ में 560 मार्क्स नीट में लेकर जो है MBBS कर रहा है। एक हाफिज़ फैज़ाबाद से आया था, वहाँ से जो है माशाल्लाह वो आज दिल्ली में जामिया मिल्लिया में डेंटल का कोर्स कर रहा है। और हाफिज़ अबू सुफियान आज से 6 साल पहले आया था और वो आज गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज रायचूर, कर्नाटका का रायचूर गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में अल्हम्दुलिल्लाह 3rd ईयर का स्टूडेंट है। वो 3 साल मदरसे में पढ़ा, 3 साल शाहीन में पढ़ा और सीधे सीधे नीट के ज़रिए वो सीट हासिल करा। फोकस करने तो ये सारी चीज़ें हो सकते हैं। आप लोग जो है अच्छे इरादे के साथ जो है अपने स्टडीज़ कीजिए, माँ बाप की इज्जत कीजिए और ख़ास तौर पे अपने माहौल को। नहीं मैं मेडिकल कर रही हूँ, मैं आवाज़ सुन रहा था यहाँ पे, आवाज़ सुन रहा था, ये आवाज़ शोरगुल शादियों की चल रही है। आप डॉक्टर बन गए, आपकी कीमत नहीं बढ़ना चाहिए शादी के दौरान। यहाँ देख रहा हूँ मैं लाखों रुपए करोड़ों रुपए खर्च हो रहे हैं। वो कौम कैसा तरक्की कर सकती है जो अपनी औलाद की शादी पर उसकी तालीम से ज़्यादा खर्च करती है, तालीम से ज़्यादा खर्च शादी पे खर्च करती है, ये कौम तरक्की नहीं कर सकती। आप लोग सारे डॉक्टर्स सादगी से एक मिसाल कायम कीजिए, अपने आप को मत बेचिए। मैं MBBS हूँ, मैं MD हूँ, MD की कीमत ज़्यादा है, अपने आप को बेचिए मत। वही शादी सबसे बेहतरीन है जिसमें कम खर्च हो, हदीस पाक का मफहूम है। वो शादी बेहतरीन शादी वो है जिसमें कम खर्च हो, तो उसका अपोज़िट हो गया, बेहतरीन का अपोज़िट हो गया बदतरीन और कम खर्च का अपोज़िट हो गया ज़्यादा खर्च, यानी ज़्यादा खर्च वाली शादी बदतरीन शादी है। तो जो है आप वो कीमती हैं, आपके ज़रिए जो है एक इनकलाब आ सकता है। आप सही मानों में जो है मिल्लत के नौजवानों की रहनुमाई कर सकते हैं। आप अपने छोटे भाई बहनों को जो है, अपने पड़ोस के लोगों को, अपने रिश्तेदारों को मोटिवेट कीजिए। मैं कहता हूँ हमारे स्टूडेंट्स को, एक मरतबा नीट में रैंक आता है तो दुनिया बदल जाती है। आप लोग महसूस कर रहे होंगे आपको जो है किस तरह से जो है पेश बिहेवियर किया जा रहा है आप लोगों के साथ। और आज जो है जिसको रैंक आता है फिर अखराजात का मसला ख़त्म हो जाता है। गवर्नमेंट आपके ऊपर 1 करोड़ रुपए खर्च करने के लिए तैयार है। मैं पूरे हिंदुस्तान में जो है ये बात कहता हूँ, किसी के पास रैंक है और उसको तालीम में रुकावट है पैसे की वजह से, तो बताइए आप लोग, उसके लिए मदद करने के लिए लोग तैयार हैं। एक मरतबा रैंक आता है तो फिर पैसा जो है रुकावट नहीं बनता। और यकीनन आप लोग जानते हैं, आप महसूस कर रहे होंगे, आप लोग रैंक लाए हैं
और आप जो है यूजी में पढ़ रहे हैं और पीजी के लिए तैयारी करने का इरादा है, अब सादगी के साथ, मेहनत के साथ, डिस्ट्रैक्शन फ्री, अल्लाह का शुक्र अदा करते हुए और अल्लाह की ज़ात से ज़्यादा की उम्मीद कीजिए, उसकी ज़ात से ज़्यादा की उम्मीद कीजिए। यही तो बात जो है डॉक्टर अशरफ बता रहे थे, ड्रीम हाई, अल्लाह की ज़ात से ज़्यादा की उम्मीद रखिए, अता करीम, उसकी अता से जो है बड़ी से बड़ी जो है अता की उम्मीद कीजिए आप। ये जो है आज उसको जो है ड्रीम हाई का के अल्फाज में जो है बताया जाता है, अल्लाह की ज़ात से मांगिए, ज़्यादा की उम्मीद कीजिए इंशाअल्लाह, और शुक्रगुजार बनिए, आपको जो है एक बेहतरीन प्रोफेशन मिला, अल्लाह का शुक्र अदा कीजिए, बेहतरीन तरीक़ा है। कुरान में जो है अल्लाह फरमाता है, तुम शुक्र अदा करो मैं मज़ीद दूँगा, तुम शुक्र अदा करो मैं मज़ीद दूंगा, आपको ज़्यादा चाहिए तो शुक्रगुजारी पैदा कीजिए, इंशाअल्लाह आपकी ज़िंदगी कामयाब हो, आप अच्छे डॉक्टर बने, आप इंसानियत की खिदमत करें, खूब तरक्की करें और अपने माँ बाप का नाम रोशन करें और आपके ज़रिए समाज में तब्दीली आए। मैं इन चंद अल्फाज के साथ तमाम यहाँ पर हाज़रीन का जो है को मुबारकबाद दूंगा, एक बेहतरीन प्रोग्राम यहाँ पे रखा गया है हिम्मत अफजाई के लिए, और मेरी ख्वाहिश है, मैं इंशाल्लाह अभी जिक्र करूंगा डॉक्टर अशरफ से कि वो बीदर तशरीफ़ लाएं, मुझे वक्त दें किसी वक्त, मैं वहाँ के सारे हमारे स्टूडेंट्स जो बीदर मेडिकल कॉलेज, गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज बीदर में हमारे 68 स्टूडेंट्स फर्स्ट ईयर में हैं और उस कॉलेज का 54% होते हैं, तो हमारे सारे स्टूडेंट्स को हम बुलाएंगे, बीदर में बुलाएंगे और अशरफ साहब से जो है उनकी बात करवाएंगे, उनको जो है पीजी के लिए प्रिपरेशन के लिए मोटिवेट करने में काम करेंगे। आप लोग अगर किसी को जानते हैं किसी की वजह से वो इस साल नीट का एग्ज़ाम दे रहे हैं, किसी वजह से मार्क्स कम हैं और आप जानते हैं कि वो तो काबिल हैं, तो आप बता दीजिए। वैसे बच्चों के लिए गुजरात में इंतज़ाम है, ख़ासतौर पर लड़कियों के लिए जो है VCT भरूच में जो है एक कैंपस शाहीन की निगरानी में, शाहीन के पैटर्न पे शुरू हुआ है, लड़कियों के लिए हॉस्टल के साथ इंतज़ाम है और साथ ही साथ और भी 2-3 मुकामात पे जो है और बॉयज़ के लिए भी इंतज़ाम होता है। हनीफा में जो है काफ़ी कोशिश हो रही है, हनीफा स्कूल में वहाँ पर भी माशाल्लाह शाहीन के अंदाज़ में जो है काम हो रहा है और वहाँ पर भी नीट के लिए तैयारी की जा रही है। कोसंबा में जो है बॉयज़ के लिए काम शुरू हो रहा है, इस तरह से उम्मीद है हम अहमदाबाद में भी ऐसे सेंटर क़ायम करना चाहते हैं, हम डॉक्टर बनाना चाहते हैं और हमारा अपना शेयर लेना चाहते हैं। हम जो है ये गवर्नमेंट सीट, ये पेमेंट सीट के साथ पैसे की ताकत से जो है कोई लोग डॉक्टर बन रहे हैं तो वो कोई ख़ास बात नहीं है, सलाहियत की बुनियाद पर MBBS सीट लेना बहुत बड़ी बात है, हम बच्चों में सलाहियत पैदा करना चाहते हैं, ये बात आप लोग पहुंचाइए। और शाहीन के तफसीलात के लिए shaheengroup.org पर आप जाइए और लोगों की रहनुमाई कर सकते हैं। मैं ज़ुबैर भाई का और तमाम मुंतज़िमीन का शुक्रिया अदा करते हुए अपनी जगह लूँगा, अल्लाह हाफ़िज़, अस्सलामु अलैकुम। बहुत शुक्रिया डॉक्टर खदीर साहब, वैसे आपको बता दूँ इन्होंने PhD किया है इसलिए डॉक्टर कहते हैं, क्वालिफ़िकेशन से इंजीनियर है, और ये बात साबित करती है कि अल्लाह को जब किसी से काम लेना होता है तो उसको क्वालिफ़िकेशन की ज़रूरत नहीं होती, एक इंजीनियर 900 डॉक्टर पैदा कर सकता है। आगे चलते हैं, हम हमारे मौजूज़ मेहमान जनाब गयासुद्दीन शेख साहब जो हमारे बीच में मौजूद हैं, मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असम्बली हैं गुजरात के, हमारे कई मसलों में, क्योंकि हमारे पास चुने हुए नुमाइंदे बहुत कम हैं, आप हैं, इमरान भाई हैं, और इमरान भाई तो इस मरतबा जीते, लेकिन इससे पहले भी जब भी हमारे कोई भी मसले होते थे हमने जब भी आवाज़ दी है अहमदाबाद से, वक्त भी नहीं देखा और दौड़ के चले आए जनाब गयासुद्दीन शेख साहब, उधर भी चलेगा तो उधर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डायस पर विराजमान आज जिनकी हौसला अफजाई के लिए ये महफिल सजी है, जिन्होंने पूरे हिंदुस्तान में अपने बड़ौदा शहर के साथ साथ पूरे हिंदुस्तान के मुस्लिम समाज का नाम रोशन किया है, ऐसे डॉक्टर अशरफ साहब, हमारे शाहीन ग्रुप ऑफ एजुकेशन्स के जो
کرناٹکا سے یہاں پر آئے ہیں اور پورے ہندوستان میں اپنی خدمت کو بخوبی انجام دے رہے ہیں، ایسے ڈاکٹر قدیر صاحب، اور آج کی یہ محفل جنہوں نے سجائی ہے، اور ہمیشہ سے لوگوں کا، بچوں کا جس طریقے سے اتساہ بڑھانے کے لیے جو محنت اور کوشش کرتے ہیں، ایسے جناب زبیر گوپلانی صاحب اور یہاں پر آئے ہوئے تمام اسٹوڈنٹ اور ان کے والدین۔ دوستو، بہت ہی خوشی کی بات ہے کہ پورے ہندوستان کے پیمانے پہ آج ہمارے اس شہر کا بچہ، آج ہمارے اس گجرات کا، وہ پہلے نمبر پر آیا۔ الحمدللہ، میں اس وقت جب یہ سماچار مجھے ملے، میسج ملے، جب میں مدینہ منورہ میں تھا، مجھے زبیر بھائی نے بھی یہ بات کو بتائی تو بہت خوشی ہوئی، اور اللہ کا احسان بھی ہم نے مانا کہ چلو بہت اچھی بات ہے کہ اب ایسا لگتا ہے کہ میری قوم پڑھ رہی ہے۔ کیونکہ جہاں پر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ پچھلے کئی ٹائم سے، پچھلے کئی سالوں سے جس طریقے سے سماج میں بیداری آئی ہے، سماج میں جس طریقے سے کوشش اور محنت ہونے لگی ہے، وہ دیکھ کر کے اس کا رزلٹ بھی آج دکھنے لگا ہے۔ لیکن ایک وقت تھا کہ گجرات کے اندر نہ کچھ ایسے این جی او تھے، نہ کچھ سنستھائیں تھیں کہ جو اس کے بارے میں، ایجوکیشن کے بارے میں کبھی غور و فکر کرتی تھی یا کوئی کوشش کی جاتی تھی۔ لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ جب سے جو کچھ حالات ناگزر جو حالات تھے ہمارے سامنے آئے، اس کا ایک فائدہ تو ہم کو سامنے سے یہ نکلا کہ اس حالات کے بعد کم سے کم سماج کے اندر ایک جاگرتی آئی اور سماج نے پڑھنا لکھنا شروع کیا۔ اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ الحمدللہ گجرات میں کہیں پر بھی جاتے ہیں، کہیں پر بہت سب کاریکرم ہوتے ہیں، ان کاریکرموں میں جب جا کے ہم دیکھتے ہیں تو وہاں پر جس تعداد سے، جس طریقے سے لڑکے ہوتے ہیں انعام لینے میں، اس سے زیادہ میں دیکھتا ہوں کہ 60-65% ہماری بہنیں ہوتی ہیں۔ بہت اچھی بات ہے کہ ہماری جو بچیاں ہیں، ہماری جو بیٹی ہیں، وہ بھی آج پڑھ رہی ہیں۔ اور ہم دیکھ رہے ہیں، یہاں پر بھی دیکھ رہے ہیں کہ جب یہاں پر اسٹوڈنٹ جو لڑکے جو بیٹھے ہیں، ان کے ساتھ ساتھ ہماری لڑکیاں بھی بیٹھی ہیں۔ ایجوکیشن کے معاملے میں بہت خوشی یہ ہوتی ہے کہ جب دیکھتے ہیں کہ جب ایجوکیشن کے بارے کا یہ پروگرام ہے، میڈیکل لائن سے جڑا ہوا پروگرام ہے، کیونکہ میرے آپ کو بتاؤں کہ میرا سب سے زیادہ جو لگاؤ ہے، میرا لگاؤ میڈیکل سے میرا لگاؤ ہے، اور ودھان سبھا میں بھی سب سے زیادہ اگر کسی چیز پہ میں نے آواز اٹھائی ہے تو آواز میں نے میڈیکل لائن کے لیے اٹھائی ہے، میڈیکل سروسز کے لیے اٹھائی ہے۔ جس جو آپ جانتے ہیں کہ جو واتسلیہ یوجنا گجرات میں بنی ہے، جو 3 لاکھ تک کی جو ساروار فری ملتی ہے، وہ واتسلیہ یوجنا بنوانے کا الحمدللہ جو شرف ہے وہ مجھے ملا ہے، اور اس کو ملنے کا ایک ہی کارن کہ 6 سال تک گجرات ودھان سبھا میں نے آواز اٹھائی۔ کیونکہ جب میں MLA بنا تھا، MLA بننے کے بعد میرے پاس اگر کوئی کام لے کر کے آتا تھا تو صبح میں جب میں آفس میرا ٹائم تھا صبح 10 سے 1 کا، تو لوگ ایک ہی بات لے کے آتے تھے کہ بھائی میرے ہسبینڈ کو جو ہے اس کو کینسر ہے، کوئی آتا تھا کہ میرے بچے کو ہارٹ کی بیماری ہے، کوئی آتا تھا کہ اس کو لیور کی پرابلم ہے، کوئی آتا تھا نیورو کی پرابلم ہے، اور لوگ آتے تھے صرف اسی لیے آتے تھے کہ بس کچھ ہم کو اس میں تم مدد کر دو۔ اب پرائیویٹ میں آپ سمجھ سکتے ہیں کہ کتنے کس کو اپنے مدد کر سکتے ہیں، کتنے ایسے دولت مند لوگ ہیں جن کے پاس ہم جن کو بھیجیں گے۔ پھر اس کے بعد میں نے جب بہت سوچا کہ اس کا راستہ کیا ہونا چاہیے، یہ تو روزانہ کا مسئلہ ہے، اس کے بعد میں نے سوچا کہ اس کے لیے کوئی اسکیم ہونی چاہیے اور اس کے لیے کوئی رجوعات ہونی چاہیے۔ سرکار جانتے ہو کہ ہمارے خلاف کی، ہمارے مخالف کی سرکار، اچھی بات کو نہیں سننے، نہیں سمجھنے والی سرکار۔ اس کے باوجود بھی جب اس کام کی شروعات کری، اس وقت میں ودھان سبھا کے اندر میں نے سب سے پہلے جب اس بات کا فیصلہ کیا کہ میں اس بات کو شروع کروں گا، اس وقت میں نے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو قصہ تھا، سب سے پہلے ودھان سبھا کے اندر میں نے اس قصے سے اس بات کی شروعات کری تھی۔ اور اس قصے کی برکت یہ تھی کہ وہ جو میں نے بات بتائی تھی، اور وہ قصہ یہ تھا کہ جب آپ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کے دور خلافت میں ایک مرتبہ جب سیلاب آیا تھا، اور سیلاب آنے کے بعد انہوں نے پورے جتنے بھی اپنے تیز رفتار گھوڑے تھے اور جتنے بھی اپنے سپاہی سارا تھے، تمام کو انہوں نے بھیجا اور تحقیقات کروائی کہ دیکھو کہ سیلاب کی وجہ سے کوئی کی ڈیتھ نہیں ہونی چاہیے، کسی کی موت نہیں ہونی چاہیے۔ شام کو جب ان کے سپاہی سالار اور ان کے سپاہی جو گئے تھے واپس آئے، انہوں نے آ کر کے کہا کہ الحمدللہ کسی بھی انسان کی ڈیتھ نہیں ہوئی، لیکن ایک صرف ایک جو کتا تھا، اس کتے کا پانی میں ڈوب جانے کی وجہ سے اس کی ڈیتھ ہوئی ہے۔ تو عمر فاروق دلال انہوں نے مسجد نبوی میں خصوصی مشورے کے لیے میٹنگ بلائی، اور انہوں نے اس وقت میں کہا کہ بولے کہ آج میرے دور خلافت میں ایک کتے کی ڈیتھ ہوئی ہے، اس کا ذمہ بھی میرے پہ آئے گا اور اللہ کے وہاں جواب میرے دینا پڑے گا کہ اللہ کی مخلوق تھی جو پانی میں ڈوبنے کی وجہ سے مری، تو وہ اس وقت میں عمر تم نے کیا اس کے لیے انتظام کیا تھا۔ تو وہ قصے کو میں نے وہاں پہ رکھا تھا، میں ایک وقت تھا، ایک دور خلافت کا یہ وقت تھا عمر فاروق رضی اللہ عنہ کا، جس وقت پہ اگر ایک کتے کی بھی جان جاتی تھی تو اس کے بارے میں اتنی سوچ ہوتی تھی، اتنی فکر ہوتی تھی۔ اور آج ہم لوگ جن لوگوں کے ووٹوں سے، جن کے نام سے ہم لوگ صاحب بنے، منسٹرز بنے، MLA بنے ہیں، چیف منسٹر بنے، ہم لوگ کبھی بھی کتنے لوگ مرتے ہیں ان کا ہم لوگ کبھی خیال نہیں کرتے۔
ये किस्से से मैंने शुरुआत की थी, और ये किस्से की बरकत थी कि अल्हम्दुलिल्लाह आज पिछले साल में 880 करोड़ रुपए वात्सल्य योजना में गुजरात के अंदर खर्च किए गए, और आनंदीबेन के वक्त में उसको करवाया। आपको इससे भी ज्यादा बताऊं कि जो आयुष्मान अभी जो मोदी केयर के नाम से जो योजना आई है, उस योजना को भी मोदी तक पहुंचाने का शर्फ अल्लाह तबारक व ताला ने मुझे दिया, और वो बात मैंने विधानसभा के अंदर जब अमित शाह जो इनके जो अध्यक्ष राष्ट्रीय अध्यक्ष आए थे उनके सामने मैंने बात रखी थी कि वात्सल्य योजना गुजरात में तुम्हारी सरकार ने मेरे कहने से शुरू की, आज उसको इतना अच्छा रिस्पॉन्स मिला है, आपको हिंदुस्तान के पैमाने पर भी इसको काम करना चाहिए और मेरी बात को पहुँचाओ। और मुझे यकीन था कि वोट मिलते होंगे तो नेताओं की आदत है कि अगर वोट मिलता हो तो खड्डे में गिरना हो तो खड्डे में गिरने के लिए भी तैयार हो जाते हैं। तो मैंने कहा ये तो इनको वोट का सवाल है, और इनको लगेगा कि जो योजना गुजरात में सफल हुई है अगर ये देश के पैमाने पे होगी तो उसमें भी आज 5 लाख की उसके अंदर सारवार का है। तो यानी मेरे कहने का मकसद ये है कि इस के योजना के पीछे का मेरा जो मकसद है, मेरी जो है उसके पीछे का लगाव है। लगाव इसलिए है कि मैंने जब देखा है कि जब जिस वक्त में मेरे पास कोई पैसे का नहीं था, मेरे बहुत वालदेन की हालत खस्ता थी, और मेरे वालिद साहब को 1982 में जब VS हॉस्पिटल अहमदाबाद में दाखिल किया गया, उस वक्त में मेरे वालिद साहब का जो इलाज था वो इलाज मेरे बड़े अब्बा करवाते थे। हमको इंतज़ार करना पड़ता था कि मेरे बड़े अब्बा या मेरी बड़ी अम्मा जो है वो आए और वो हमारी दवा हमको दिलाएं और उसके बाद मेरे वालिद का। उस वक्त में मैं देखता था, मैंने उस वक्त में जनरल वार्ड के अंदर मैंने देखा था कि मैंने कई बच्चों को ऐसे देखा था, जवान बच्चों को जिन्होंने अपनी माँ के गोद के अंदर दम तोड़ा दवाओं के बगैर। मैंने कितनी मर्तबा वहाँ पे देखा कि लोगों की जो परेशानी कि तुम देखो कि जब वो दवाई के लिए जब उनको चिट्ठी डॉक्टर्स लिख के देते हैं, जब वो दवा के लिए चिट्ठी लेकर के जब जाते हैं दवा की दुकान पे, तो पहले चिट्ठी बता के पूछते हैं कि कितने की दवाई है, तो बोलते कि 1000 की, फिर वो बोलते कि 1000 की है तो हमारे पास तो सिर्फ 200 है, 200 रुपये की दवाई दे दो। यानी इतनी मजबूरी के हालात के अंदर लोग अपना करते, और ये जो ये फील्ड है मैं खुश नसीब कहूँगा कि जो बच्चे इस प्रोफेशन के अंदर आए हैं ये बच्चों के लिए बहुत बड़ी खुश नसीबी है कि एक तो बहुत ही आबरू वाला, बहुत ही मोहतबर ये प्रोफेशन भी है, इसमें आपका नाम भी होगा, आपकी इज्जत भी होगी, लेकिन साथ साथ में अगर इसको अगर ईमानदारी से किया जाए तो इंशाअल्लाह तबारक व ताला तुम्हारे लिए और तुम्हारे माँ बाप के लिए जन्नत का जरिया भी यही बनेगा। क्योंकि इतनी ज़बरदस्त ये खिदमत है, लेकिन बहुत ही दुख के साथ कहना पड़ता है कि ये जब डॉक्टर्स को जब थे कि डॉक्टर्स को लोग अपने आप को डॉक्टर को जो लोग थे पेशेंट थे वो एक वक्त में खुदा मानते थे, इस तरह से भगवान की तरह पूछते थे, इस तरह की पोजीशन थी। लेकिन हम पिछले कई टाइम से देख रहे हैं कि जो सड़ा तमाम समाज के तमाम फील्ड में गया है वो ही सड़ा इसके अंदर भी गया है। पहले जब हम पैदा हुए मैं मानता हूँ कि हम नसीबदार के बगैर ऑपरेशन के पैदा हो गए, आज जो बच्चा पैदा हो रहा है बगैर ऑपरेशन के पैदा ही नहीं हो रहा है। तुम देखो यानी इतना बिगाड़ इस फील्ड में भी आया है कि जिस तरह हमारे डॉक्टर साहब ने कदीर साहब ने बताया कि, लेकिन मैं ये मानूंगा कि जब एक ईमान वाला डॉक्टर बनेगा और जब एक दीनदार आदमी डॉक्टर बनेगा कि जिसको ये माहौल मिला है तो मैं मानता हूँ कि वो ईमानदारी के साथ काम करेगा, और जब वो ईमानदारी के साथ करेगा तो मैं मानता हूँ कि वो समाज का तो नाम रोशन करेगा लेकिन एक समाज के एक बहुत अच्छा चेहरा जो है समाज का, कि जब आज समाज को चारों तरफ बदनाम करने की कोशिश हो रही है ऐसे टाइम पर वो एक अच्छा डॉक्टर बन करके एक ईमानदार डॉक्टर बन करके गैरों में भी हमारी दावत को पहुँचाने का वो काम कर सकेगा। तो आप लोगों ने बहुत अच्छा ये आज ये जो कार्यक्रम किया, जुबैर भाई को मैं बहुत बहुत मुबारकबाद दूंगा कि उन्होंने कदीर साहब को भी यहाँ पर बुलाया। कदीर साहब ने कहा कि उनके यहाँ से 900 डॉक्टर्स उन्होंने बना करके भेजे, कितनी अच्छी उन्होंने बात की कि तुमको जो भी है कि इसके अंदर ईमानदारी के साथ चलना है। डॉक्टर कदीर साहब ने बोला, हमारे भाई डॉक्टर अशरफ जो अब बने उन्होंने कितनी अच्छी बात उन्होंने बताई कि तुम्हारे को पढ़ाई तो करनी है लेकिन पढ़ाई के साथ साथ तुमको दीनदारी भी करनी है, तुम्हारे भी जितने फ़राइज़ हैं उनको भी तुमको अदा करना है, नमाज को भी तुम्हारे पाबंदी के साथ पढ़ना है, और उसी की बरकत से और उसी की दुआओं से और उसी के मामले से तुम्हारी जो चीज़ है उसको कामयाबी जो है तुम्हारी जो फतेह है वो इंशाल्लाह वो तुम्हारी आगे बढ़ती रहेगी। दोस्तों दीनदारी बहुत ज़रूरी है, एक तरफ समाज में एजुकेशन आया है, एक तरफ समाज में पढ़ाई लिखाई बढ़ती जा रही है, लेकिन साथ साथ में समाज के अंदर जब घरों के अंदर से दीनदारी दूर जा रही है, जब घरों के अंदर से दीन की रुखसती हो गई है, तो आज हम ये भी देख रहे हैं कि जो आज हमारे बच्चे पढ़ रहे हैं, जो हमारी बच्चियाँ पढ़ रही हैं, और बच्चे और बच्चियों का जिस तरीके से जो माहौल बिगड़ माशरे का जो माहौल बिगड़ता जा रहा है, रमज़ान जैसे रमज़ान के महीने में भी 10 मुस्लिम लड़कियाँ गैर मुस्लिमों के साथ रमज़ान महीने में बाकी हैं,
चली गई है गैर मतलब को छोड़ करके, क्या मतलब उसका कारण क्या है? एजुकेशन नहीं है, उसका कारण एक ही है कि समाज ने अपने घरों में दीनी माहौल को ख़त्म किया। हमारे बच्चों को दीनदारी का उसको जितना ज़रूरी है, मैं नहीं बोलता कि तमाम के तमाम आलिम बने, मैं नहीं बोलता हूँ कि तमाम के तमाम मुफ्ती बने, लेकिन कम से कम जितना ज़रूरी है इतना तो दीनी माहौल उनको मिलना चाहिए, इतनी दीनी तालीम उनको मिलनी चाहिए। तुम अच्छे डॉक्टर, अच्छे इंजीनियर, अच्छे साइंसदान तुम जब ही बन सकते हो कि जब तुम्हारे पास अल्लाह का खौफ होगा, और अल्लाह का खौफ जब ही होगा कि जब तुम्हारे पास अल्लाह के जो दीन है, जो उसकी जो बात है, उसकी ज़रूरी जितनी मालूमात है वो तुम्हारे पास है और तुम्हारे घर में है। तो आज के दिन मैं ज़्यादा नहीं बोलते हुए, लेकिन मैं बोलूँगा कि बहुत अच्छा मजमा है कि देखता हूँ तो बड़ी खुशी होती है कि जो बहनें जो बैठी है वो अपने सिर पे दुपट्टा बांध के बैठी है, यहाँ पे देख रहे कि जितने भाई बैठे ज़्यादा उसमें टोपी लगा करके बैठे हैं, और जितने भी जो लड़का जो हिंदुस्तान में पहला नंबर आया है वो भी अल्हम्दुलिल्लाह दीनदारी के ऊपर चल करके अल्लाह की मदद मांग के और अल्लाह की मदद के साथ अपनी कोशिश को करते हुए वो मदद मांग करके आया है। तो हमारे लिए तो बहुत बड़ा एक नमूना है। तो हम ये तमाम से ये गुजारिश करूँगा कि अल्हम्दुलिल्लाह आप पढ़ें लिखें आगे बढ़े, पूरे हिंदुस्तान के अंदर आज एक फिज़ा चली है और हमारी जो एनजीओ है वो भी कोशिश मेहनत कर रहे हैं, तो आप लोग भी उसके अंदर कोशिश मेहनत करते हुए समाज को भी जागृति बतानी पड़ेगी, समाज को भी साथ में चल के जो भी ऐसे बच्चे कर रहे हैं उनको उनके मोटिवेशन के लिए कार्यक्रम भी करने पड़ेंगे, उनको जहाँ से मदद की ज़रूरत है वहाँ मदद भी देनी पड़ेगी, लेकिन समाज को इसके साथ साथ समाज को जब ज़रूरत हो तो आपकी तरफ से भी, आप जब पढ़ लिख करके अगर आएँ आगे आएँ उस वक्त में आपको भी समाज की जब ज़रूरत है तो आपको जिस तरह समाज आगे बढ़ा रहा है आप भी मेहनत और कोशिश करके समाज के अंदर से दूसरे बच्चों को भी उठाएंगे और उनको आगे बढ़ाएंगे। इतनी सी बात कह करके मैं अपनी बात को पूरी करता हूँ कि खाने का भी वक्त है और ज़्यादा बोल नहीं पाता, इसलिए अल्हम्दुलिल्लाह आज के इस कार्यक्रम में शामिल होने के बाद बहुत खुशी हुई है। और मैं डॉक्टर कदीर साहब को आपको इसी मंच से मैं डायस पे से मैं दावत भी देता हूँ कि उनके मुँह से एक अल्फाज निकला कि अहमदाबाद में भी सेंटर में जो शुरू करना है, तो अल्हम्दुलिल्लाह 28 रूम की स्कूल का जो है मैंने बयान दे के रखा है और इंशाल्लाह 4-5 महीने में 28 रूम की स्कूल मुझे मिलने वाली है। डॉक्टर कदीर साहब, जुबेर भाई गोपलानी, मैं आप लोगों को इनविटेशन देता हूं कि शाहीन ग्रुप की तरफ से ही आपकी तर्ज पे ही और आपकी सदारत में और आपकी जेर आपकी निगरानी में उस सेंटर को इंशाल्लाह अहमदाबाद में मैं शुरू करूंगा, ये मैं आपसे वादा करता हूं और आपको दावत भी देता हूं कि आप वहां पर आए और इस काम को आगे बढ़ाएं। अस्सलाम वालेकुम।